हेलो फ्रेंड, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल इंडिया टेक्निकल इंस्टीट्यूट में। जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक इन्वर्टर का LG PCB आया था जो कि कंप्रेसर नोट स्टार्टिंग में था और ये 100% ओके हो चुका है। जैसे कि ये देख सकते हैं कि ये इसका इंडोर मोटर चल रहा है और यहाँ पे हमारा UVW टेस्टर में भी 6 LED ग्लो हो रही है और इसका कंप्रेसर भी अब यहाँ पे ये चल रहा है, ये देख सकते हैं आप। तो आपको भी ऐसे प्रैक्टिकली अगर इन्वर्टर AC का कोर्स करना हो तो भी आप आ सकते हैं इंडिया टेक्निकल इंस्टीट्यूट, और स्क्रीन पर जो नंबर दिया गया है इस पर कॉल करके आप कोर्स की रिलेटेड जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, कंप्रेसर हमारा प्रॉपर ओके चल रहा है, ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं।